शाम की नर्म रोशनी जंगल पर फैल रही थी। दूर कहीं कोयल की मध्यम कूक और पत्तों के बीच हल्की सी सरसराहट। सब कुछ सस्त और सुकून भरा। इसी खामोशी में एक नर्म दिल, बड़े कद वाला हाथी राना आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। उसके बड़े कान हल्के हल्के झूलते और कदमों की चाल इतनी हल्की थी जैसे बादल धीरे धीरे गुजर रहे हों। आज राना के दिल में एक छोटी सी ख्वाहिश जागी थी, दोस्ती की ख्वाहिश। उसने सोचा, अगर मेरे भी कुछ सच्चे दोस्त हों तो कैसा अच्छा हो। कोई जिसके साथ मैं शाम की ठंडी हवा में बातें करूं, चांदनी में ख्वाब बांटूं और सुबह की धूप में मुस्कुरा सकूं। पहले वो एक हरे भरे दरख्त के नीचे रुका, जहां छोटा सा बंदर मन्नू डाल से डाल पर झूल रहा था। मन्नू, क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? राना ने आहिस्ता से पूछा। मन्नू हंसा, पर बुरा नहीं था, बस शरारती था। राना भाई, आप तो बड़े प्यारे हैं, मगर आप हमारे जैसे दरख्तों पर कैसे झूलोगे? आप तो बहुत बड़े हो। दोस्त बनना चाहूं भी तो खेल एक साथ कैसे करेंगे? राना ने मुस्कुरा कर सर हिलाया। कोई बात नहीं, तुम खुश रहो, मैं फिर मिलने आऊंगा। वो आगे बढ़ा तो रास्ते में एक छोटी सी खरगोशी पेहू अपने बोल के पास फूल सजा रही थी। पेहू, क्या हम दोस्त बन सकते हैं? पेहू ने नरमी से कहा। राना जी, आप बहुत मेहरबान हैं, मगर मेरा घर तो बहुत छोटा है, आप अंदर आ नहीं सकते। मुझे डर लगता है कि कहीं आपके कदमों से मेरे फूल कुचल ना जाएं। राना ने आह भरी, मगर मुस्कुराहट ना छोड़ी। ठीक है पेहू, तुम्हारे फूल बहुत खूबसूरत हैं, इनकी खुशबू में हमेशा रहना। चलते चलते वो एक नदी किनारे पहुंचा। वहां हिरन, सुक्ता और कुछ छोटी चिड़िया पानी पी रही थी। राना के बड़े कदम करीब रुके तो लहरों ने नन्ही सी घंटी की तरह आवाज दी, क्या तुम सब मेरे दोस्त बनोगे? राना ने पानी की ठंडक जैसी आवाज में कहा। हिरन ने जरा हिचकिचाते हुए जवाब दिया, राना भाई, हम तेज भागते हैं, हल्की सी खड़खड़ाहट से भी चौंक जाते हैं। आपके कदम भारी हैं, हमें डर लगता है। चिड़ियों ने भी डरी डरी आवाज में ची ची करते हुए आसमान की तरफ उड़न भर ली। राना खामोश रहा। दिल में एक छोटा सा खालीपन उतर आया, जैसे शाम का साया आहिस्ता आहिस्ता लंबा हो जाता है। रात की चांदनी अब नदी पर ऐसे बिखरी थी जैसे किसी ने दूध घोल दिया हो। रोना ने आहिस्ता से सर उठाया और चांद को देखा। शायद दोस्ती मेरे नसीब में नहीं, मगर मैं किसी को बुरा नहीं समझूंगा। हर एक का अपना डर, अपनी मजबूरी होती है। वो घास पर बैठ गया और जंगल की सांस सुनता रहा। अगली सुबह जब सूरज की पहली किरणों ने पत्ते छुए, जंगल में अचानक खलबली मच गई। खबर फैली कि एक खूंखार चीता भटक कर नदी किनारे आ गया है। छोटे जानवर डरकर अपने अपने ठिकानों में समेट गए। पीहू ने फूल समेट लिए, मन्नू ऊंची टहनी पर जा छुपा और हुरन के कदम कांपने लगे। चीता चमकती आंखों और दबे कदमों से पानी पीने आए खरगोशों की तरफ बढ़ा। हवा में खौफ की बू तेज हो गई। तब रोना ने दूर से ये माजरा देखा। इसका दिल धड़का, मगर आंखों में नरमी के साथ हिम्मत भी जगमगाई। दोस्त बनना मुश्किल है, मगर बचाना, ये तो मेरा फर्ज है, उसने अपने दिल से कहा। रोना नदी की तरफ बढ़ा, कदम आहिस्ता मगर मजबूत। जमीन हल्की थरथराई। चीता चूंका और हराया। रोना ने अपनी सोंड उठाई और बुलंद मगर शफीक आवाज में कहा, ये जगह सबकी है, किसी को डराओ मत। चीता ने तेवरी चढ़ाई। इसका जिस्म दायरा बनाकर हमले की तैयारी में झुक गया। राना ने नरमी तर्क नहीं की, बस अपनी ताकत को वकार दिया। जमीन पर पांव पटखा, शाखों में से एक मोटी लकड़ी अपनी सोंड से उठाई और नदी के पानी को ऐसी जोर से उछाला कि लहरों के छींटे चीते की आंखों पर पड़े। एक गरजदार पुकार के साथ राना ने आगे कदम बढ़ाया। चीता पीछे हटा, फिर जंगल की ओट में गायब हो गया। चंद लम्हों की खामोशी के बाद हवा जैसे सुकून से भर गई। छोटी चिड़ियां शाखों से उतर आईं। पेहू ने सर बाहर निकाला, हरन ने कान सीधे किए और मन्नो धीरे धीरे नीचे आया। पेहू ने लरस दी मगर खुश आवाज में कहा, राना जी, आपने हमें बचा लिया। हरन ने झुककर सलाम किया।
हमें लगा था आपके कदम भारी हैं, मगर आपके दिल की धड़कन तो हमारी हिफाजत की आवाज है। मन्नू ने कान खींचलाते हुए मुस्कुराकर कहा, दोस्ती झोलने से नहीं बनती, शायद थामने से बनती है, और आज आपने हमें थाम लिया। राणा ने बस इतना कहा, दोस्ती में शर्तें कम और दिल ज्यादा होना चाहिए। मैं बड़ा हूं मगर मेरा इरादा हल्का है। उस दिन के बाद जंगल बदल सा गया। मन्नू राणा की पीठ पर बैठकर कहानियां सुनाता, पीयू अपने फूलों के बीच उसके नाम का छोटा सा हार बनाती, हिरन उसे नदी किनारे नई नर्म घास दिखाता। जब शाम ढलती तो सब एक साथ बैठकर आसमान पर चांद के उभरते दायरे को देखते, और राणा आहिस्ता आहिस्ता बादलों जैसी नर्म आवाज में सबके दिलों को तसल्ली देता। दोस्ती में कद नहीं नापते, दिल नापते हैं। जो साथ खड़ा हो वही बड़ा है, चाहे छोटा सा खरगोश हो या हाथी जैसा मैं। रात जब गहरी होती तो हवा में पीहू के फूलों की खुशबू घुल जाती, मन्नू की हंसी हल्के झोलों की तरह बिखर जाती, और हिरन के कदम चांदनी में खामोश मुतमईन नक्श छोड़ जाते। राणा आंखें मूंद लेता। अब उसके दिल में कोई खाली जगह न थी। वो जानता था सच्चे दोस्त मिल गए हैं। और दूर कहीं जंगल की सांस के साथ एक नरमी से भरा सबक बहता रहता। सच्ची दोस्ती शक्ल, ताकत या खेल के तरीकों से नहीं बनती। वो तब बनती है जब हम एक दूसरे के डर समझें, एक दूसरे की हिफाजत करें और दिल के दरवाजे खुले रखें। आज की रात तुम भी आंखें बंद करो, हल्की सी सांस लो और सोचो, तुम्हारे दिल के जंगल में कौन सा ऐसा दोस्त है जिसे तुम एक नरम सा मैं यहाँ हूँ कहकर सुकून दे सकते हो। चांदनी के नीचे सब आवाजें धीमी पड़ रही हैं और कहानी आहिस्ता आहिस्ता नींद की ओर नहीं ओढ़ रही है। शाबाश, अब आराम से सो जाओ।